सीने में बलगम, सांस का जो है खांसी का बार बार आना, इसके लिए खांसी अगर तंग कर रही है, सांस का मसला आ रहा है, तो खुश्क लसूड़ा जो है ना मिलता है पंसारी से, वो ले लें 5 दाने। एक दाना पानी में, 2 कप पानी में डालें। जब आधा कप रह जाए, 1 कप रह जाए, उस वक्त उसमें हस्बे जायका चीनी डालना चाहे तो चीनी डाल के वो 1 कप पी ले। मुतवातर 5 दिन ऐसा 1-1 कप पीने से आपकी छाती, बलगम, खांसी ठीक हो जाएगा।